कहाँ तकलीफ है, क्या क्या है बताओ। हाथ उठाओ। हाथ उठाओ। ये क्या तकलीफ है? दूसरे हाथ से उठा कर नहीं उठता। नहीं उठता। दूसरे हाथ से उठाओ। ऐसे उठता है। चलिए नीचे करेंगे और तो नीचे करके एकदम देखो, धीरे नीचे से करो तो ये एकदम नीचे आता है यार। नीचे आता है। कितना टाइम हो गया? 5-6 साल हो गए। दर्द कहाँ पर है? दर्द कहाँ पर है? दर्द ये दर्द मतलब इतना जोर से होता है, धीरे धीरे होता है? धीरे धीरे। बोलो कितनी तकलीफ है? 25% है। 75% आराम हो गया है? ये आम बात हो गया, ये आम बात हो गया, नहीं तो ज्यादा ही आराम है। हाँ अब उठाओ के देखो हाथ। ये पीछे से तो कर ना। हाँ उठाओ। ये लो, पीछे से तो आता है। कोई बात, दो ना तो अब धीरे धीरे करके नहीं डालो आप वापस हाथ को, धीरे धीरे करो। हाँ पहले जो सीधा जाता था वो नहीं जा रहा अब। कितना बढ़िया आराम है, मजा आ गया। चढ़ गया हाथ, दोबारा नीचे करो धीरे से। हाँ करो, शाबाश।